यार पंक्या माके तो जुकाम लगी जो खांसी जाबा को ना कौन ले रही यार करा के खांसी खांसी को तो यार बढ़िया नुस्खा बताऊं तने एक देसी है। देख 4 तोड़ देगी गांठ, हाँ 2 छुट्टी सीधा नमक की, ठीक है, 4-5 काली मिर्च ले लीजिए, 6-7 ले लीजिए सिंगड़ा, ठीक बंद दाब ले। कोई शीला के नीचे हाँ, कोई और बर्तन हाँ, वांडा के शीला के नीचे, जरा नीचे, बच्चन होना चाहिए के। ठीक है दाब ले। सुबह उठ बिन पीस और छाछ के में मिलाए और पी जा। छाछ में हाँ बीऊ काई सी बियो काई उसी जो को तो तू कर बता मन जो को 2 आदमी और ने भी बताऊं भाई काम करे कौन करे। दादी खांसी मेरा सर मैं ला देना प्रयोग कर पाते तेरे लगे डोल के रो। अरे बन्नू हाँ आपका तो सरसों और गेहूं और यही भैया है काना कौन भाई आपके ना क्यों गेलडी साल खाली काना पर बेड़ा करवाया तो ऐसा माया बेच वो तो दूर की बात है भैया। क्या पंक्या आजा यार पंकु मेरो अब नाने रा भी सागड़ा दुखी सा हो गया यार। काल में गयो जो को नानी जीतो रो करे लागी किया काई कियो क्यों बन्नुडा 45 साल को होगो तू आवे दही बाटो खा बन तेरा टाबर भी कर दे दही बाटो खा बना आसी कर दे मैं भी बात मरशा ये मर जैसू। अब तो मेरे नाक को जिला यार पंक्या पंक्या बढ़िया है भाई सरसों तेरी एक ही नंबर ठीक है। वाह यार बन्नू और डुओ जोर को ले यार है ढाई कौन पड़े आदमी है गड़ू है अडुओ को नहीं वो है मस्यालो भाई है योगा कर रहा है। हाँ राम राम भाई दिलीप अर्पण को देखा बनो अब तन कोई कदे आ कौन केस कह के तेरा शंख बासी तेरो भी डीजे बासी बनो। अरे कहते तो यार बिल्ली भी मंगल गावेगी यार बैठी का घटिन चाशनी हैं चाशनी है तेरो भाई तेरे ताई डीजे ही ले हुए ले मेरा यार कम से कम डीजे तो उम्र वालो ले तो टाबरा नो कहते ले केक रुई को खाले को केक रे बसे ओए मत देखो काटा को समाचार ले उगा सुन फाटका सुन माका तो जल्दी में आ जगह दिनी। अरे बन्नू 45 साल को हो गयो ये के बतावा तो अंकल मारी तो थे मानो को नहीं बता वाला बच्चा को नहीं 45 साल को क्या कम हो रहा 45 साल को वही क्यों भाई काल की बात लागे